घने जंगल में एक लंबा सूखा पड़ गया। तालाब सूख चुके थे और जानवर कमजोर होकर जमीन पर बैठने लगे। हिरन की आंखों में डर था, खरगोश की चाल थम गई थी। तभी एक नन्हा कौआ सब कुछ देख रहा था। उसका दिल दया से भर उठा। उसने निश्चय किया कि वह कुछ करेगा। कौआ दूर पहाड़ के उस पार उड़ गया, जहां बादलों के नीचे एक छिपा हुआ जल स्रोत था। उसने अपनी चोंच से छोटे छोटे दाने और जलीय पौधे इकट्ठा किए। बार बार उड़ान भरकर वह उन्हें पत्तों में लपेटकर जंगल लाता रहा। फिर उसने आग के पास उन्हें गर्म किया ताकि सब खा सकें। एक एक करके उसने सभी जानवरों को भोजन दिया। भूखे पेट भरने लगे। जंगल में फिर से हलचल लौट आई। सब खुश थे, लेकिन कौआ चुपचाप एक पेड़ पर बैठकर उदास हो गया। फिर भी किसी ने उसे सराहना का एक शब्द तक नहीं कहा।